आजा हम उस अच्छा झूले पे चलते कहाँ हैं। आ इतना जा भी खतरनाक नहीं लग झूले रहा है, पे ये सही लग रहा है। अच्छा पर मैं ना तेरे को समझ पहले गया बता हाँ दूं, ये हाँ झूले पे मैं ठीक झूल है। चुकी हूँ, खतरनाक तो अबे देखिए है। मेरे को नहीं अबे लग रहा, डर जल्दी इसमें बोल सही लग तुम्हें रहा है ये। परवेज ठीक है, नहीं अगर डर करना गया है। तो मुझे मत अच्छा बोलियो, क्या मैंने करोगी वार्न झूले नहीं पे किया। ठीक है, झूला चल। बहुत यार ये तो खतरनाक खाली है पड़ा है, यहाँ पे देखना तो कोई है कभी नहीं। वहाँ तभी पे तो मजा जाकर आएगा ना, उल्टी अपन ना दोनों कर ही दो होंगे तुम बस। ठीक है, दोनों आजा तो पीछे भाई पीछे बहन बैठेंगे, मजा भाई आएगा। बहन हो नहीं यार, बीच में या बैठते तुम हैं ना, पीछे क्यों क्या बैठ हो रहे हैं? मालूम यार नहीं पीछे देखो मजा आता है। अरे नहीं यार, झूले मैं पे इस झूला पे जा आ गया, रहा पीछे है क्यों जा रही है? अच्छा कम से झूला कम तो पीछे बड़ा बैठते हैं, मस्त आजा। बना अरे हुआ यार है सीधे कहना, इस पे डर तो गया तो पीछे आगे में मजा आता, बैठ कर मान राइड अरे करने यार, में यहाँ ही पे कुछ ज्यादा पकड़ने मजा का आता भी है नहीं, यहाँ पे पीछे पीछे में बैठ के बैठते हैं। राइड ठीक है, करने चला में रही हूँ यार, ज्यादा मान ली मजा तू नहीं है मेरी भी। दोस्तों अगर हाँ ठीक आपको है, मजा